अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। ये ई रिक्शा का क्या फ़ॉल्ट है आप लोगों को आवाज़ में मालूम पड़ रहा होगा। देखिए इसका जब भी एक्सीलेटर मार रहा है तो मोटर से आवाज़ आ रहा है लेकिन गाड़ी नहीं चल रहा है। लगता है इसका प्रीमियम का प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए इसका जो गियर बॉक्स है उसको ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए इसका जो गियर बॉक्स है इसको ओपन कर दिया। गियर बॉक्स रिपेयरिंग वाला प्रीमियम रिपेयरिंग का वीडियो इससे भी पहले मैं यूट्यूब में दे चुका हूँ, आप जाके देख सकते हो। तो काफ़ी सारे भाई ने कमेंट किया था कि सर गुच्छा और जो छोटा वाला जो गियर है उसको किस तरह से फिटिंग करना है गियर बॉक्स के अंदर, उसका एक वीडियो बना के दिखाइए। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उन सारे भाइयों के लिए। तो ये वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आएगा। देखिए ये वाला जो पिनियम है ये ख़राब हो चुका है, ये अंदर से बहुत टाइट है। तो देखिए ये ऐसा लग रहा है घुमाने से कि उंगली टूट जाएगा, घूम ही नहीं रहा है ये। तो हालांकि जब भी ये नया वाला पिनियम होता है तो वो इजीली घूमता है, स्मूथली एकदम घूमता है वो, लेकिन ये बहुत टाइट है, इसका अंदर कुछ फॉल्ट होगा। तो अभी जो लॉकडाउन के वजह से पिनियम का जितना भी अंदर का सामान है, स्टार पिनियम वगैरह, वो सब नहीं मिल रहा है। तो इसलिए मैं दूसरा वाला पिनियम लगाने वाला हूँ इसमें। तो देखिए ये एकदम स्मूथली घूम रहा है, ये अच्छा है। तो चलिए इसी को फिटिंग करने वाले हैं हम। तो किस तरह से गियर बॉक्स के अंदर फिटिंग करना है वही दिखाएंगे आज, क्योंकि गियर बॉक्स खोलने वाला, उसके बाद जो स्टार पिनियम रिपेयरिंग वाला सब कुछ वीडियो मैं यूट्यूब में दे चुका हूँ, आप जाके देख सकते हो वो सब मेरे चैनल में। तो चलिए इसको फिटिंग करके दिखाते हैं। देखिए ये तीनों बियरिंग लगा हुआ है एक साइड में। तो आप चाहे तो ये बियरिंग को आराम से निकाल के, अगर बियरिंग ख़राब होगा तो उसको उसको निकाल के दूसरा वाला बियरिंग लगा सकते हो। बहुत सारे भाई ने कमेंट किया था कि बियरिंग किस तरह निकालना है। तो बियरिंग निकालने का पुलर आता है, आप उससे आराम से निकाल सकते हो। और देखिए ये जो गियर है इसमें एक वाशर लगा हुआ रहता है, वो वाशर हमेशा इस देखिए जो डबल गियर है उसके ऊपर रहेगा। डबल गियर के जो छोटा वाला गियर है उसके ऊपर की तरफ रहेगा हमेशा, वो नीचे नहीं जाएगा। अगर गलती से भी नीचे दे दिया तो जो बड़ा वाला पिनियम है उसमें जाके अटैच हो जाएगा, फिर आवाज़ आएगा गियर बॉक्स के अंदर से। तो छोटा वाला जो पिनियम है उसको पहले लगाने के बाद ये जो बड़ा वाला आपका गुच्छा बोलो या पिनियम बोलो, कुछ भी बोलो, तो उसको लगा लेना है। तो देखिए जो वाशर है उस ऊपर ही मैं रख दिया। अब इसके ऊपर से ये जो दिख रहा है आपको गियर बॉक्स, उसको लगा देना है। तो चलिए पहले मैं थोड़ा जो रिस्पॉन्ड आटा है उसको लगा देता हूँ, क्योंकि अगर ये नहीं लगाएंगे तो बाजू में से ऑयल टपकेगा। तो ये जो गैस्किट है उसकी तरह काम करेगा ये, अगर ये आटा लगा दिया तो सूख के ये गैस्किट बन जाएगा। तो इसलिए यही आटा यूज़ करते हैं हम। तो चलिए इसको पहले लगा लेता हूँ, उसके बाद इसको फिटिंग करेंगे। तो ये जब भी आटा लगाओगे तब थोड़ा ध्यान से लगाना, कहीं पे भी छूट ना जाए। जहाँ पे भी छूट जाएगा उधर लीकेज होने का चांस रहेगा, इसलिए अच्छी तरह से लगाना है इसको। जो दोनों गियर बॉक्स है दोनों साइड में लगाना है इसको। फिर देखिए थोड़ा उंगली से इसको अच्छी तरह से लगा देता हूँ ताकि कई जगह छूट ना जाए। देखिए इसको अच्छी तरह से लगा दिया। अब जो दूसरा वाला है उसको भी अच्छी तरह से लगाना है, फिर इसमें सेटिंग करना है। तो अभी आसमान में थोड़ा बादल आ गया तो हो सकता है कि बारिश होने वाला हो सकता है। तो चलिए वीडियो को अगर बारिश चालू हो जाएगा तो स्किप करना पड़ेगा, फिर लास्ट तक दिखाएंगे आप लोगों को। तो इस तरह से गियर बॉक्स को लगा के नट बोल्ट जो है उसको कस लेना है, और बाकी का जो है वो तो पहले वीडियो में मैं दे चुका हूँ, आप जाके देख सकते हो। तो ये वीडियो खाली गियर बॉक्स का जो गुच्छा है उसको किस तरह से फिटिंग करना है उसके लिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और बगल में जो घंटी का बटन है उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ओके कर दीजिए। तो देखिए बारिश शुरू हो गया था तो भीगे भीगे काम करना पड़ा, बारिश में पूरा भीग गया। गाड़ी चलाओ। तो इसको चला के भी एक बार दिखा देते हैं कि वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। छोड़ दो। तो देखिए उस साइड पे एक चक्का को जाम किया हुआ है, इसी के वजह से नहीं चला। तो चलिए उसको हटा दिया। तो देखिए अब अच्छी तरह से चल रहा है, वो वाला प्रॉब्लम ख़त्म हो गया। तो थैंक्स फॉर वॉच।